तैमूर फैन पाकिस्तान का पहला 30 वॉट इको स्मार्ट नॉइजलेस फैन। एडवांस ईसी टेक्नोलॉजी की बदौलत सिर्फ 30 वॉट बिजली इस्तेमाल करे। 6 स्पीड रिमोट कंट्रोल, 1 घंटे से 8 घंटे तक ऑटो टाइमर फंक्शन के साथ कम और ज्यादा वोल्टेज पर भी बेहतरीन कारकर्दगी और यूपीएस पर चले लॉन्ग टाइम। परमानेंट मैग्नेट मोटर की बदौलत देरपा और पायदार। अब तैमूर फैन 33 घंटे चले और सिर्फ 1 यूनिट खर्च करे। तैमूर फैन गुजरात, पुरसकून जिंदगी।